हरिओम। बिफोर आई बिगिन आई वॉन्ट टू मेक यू ऑल लिसन टू पूज गुरुदेव वॉट ही सेड ड्यूरिंग हमिंग आ रहा है ड्यूरिंग वन ऑफ द टॉक्स इन हैदराबाद आफ्टर द यहां पे एडजस्ट करना माइक में वॉल्यूम कम करो सो दिस पूज्य गुरुदेव हरिओम हरिओम हाँ पूज्य गुरुदेव स्पोक अबाउट चिन्मय युवा केंद्र आफ्टर द लेक्चर यू नो लास्ट बट वन डे यज्ञ में हम क्या करते हैं गुरुदक्षिणा कवर देते हैं कि नहीं दक्षिणे दे के दक्षिणा भर के लाते हैं तो उसके ऊपर लिखा होता है दोज हू विश टू ज्वाइन चिन्मय युवा केंद्र दोज हू वांट टू ज्वाइन चिन्मय स्टडी ग्रुप टिक मार के एड्रेस करके लिखने से लोग कॉन्टेक्ट करते हैं उनको और क्लासेस शुरू करते हैं यूथ के लिए भी एल्डर्स के लिए भी तो एक बार गुरुदेव युवा केंद्र के बारे में बात किया सुनना चाहते हो आप ऑडियो टॉक ठीक है अब देख लीजिएगा What you need is a healthy, strong, dynamic, efficient mind to score high in life. That is what we want. So that training and that the information necessary for it, which are there in our shastras, are all made into text. And that is to be trained, I mean, that is to be discussed with you or you yourself study them. Then other programs such as symposium, where you are taught how to in discipline, think, discuss, and come to review a problem from all angles. After all, we are becoming a great nation. We want diplomats. Administrators and leader class who have got the vision. Not the leaders, noisy leaders who come for 5 years and disappear, make their entire fortune. You know, not that sort of professional leaders, but real leaders, nation builders. Such great leaders are to be in the future. Who are from among those who are today teenagers. When you are thus in those problem nation building, that will do. That will do. Enough length. When thus we are trying to prepare them, they must have the inner discipline to peacefully look at the problem from all possible angles. Not even a practical idea. Because what you are trying to do is the service of a whole nation. And your nation is not the only nation in the world. There are other nations. What are its international repercussions? How will psychologically your neighbors will look at it? How can be diplomatically given to the public? What will be its effect after 20 years? All these you have to look at it from all angles, political, economic, social, cultural, character, nations integrated. Nowadays everything, and you know, I want it because it is good for my votes. Each one wants only his votes. His next year, next after 5 years, the chair must be for me. It's a policy. Is not worth hunting. Real political leaders must think of building and then nation. You may become even temporarily very unpopular, doesn't matter. The results will create. So that it must be taught
is a discipline of thinking, which is not unfortunately given nowadays in the universities. There are no universities also, it's all a question of confusion. Therefore, these Yuvakendra members, we give them the training, we give them the topics, they start thinking, and then they discuss, and then they disappear or go into cells, and in these cells, various aspects of the same problem is discussed. While discussing, each one must have the patience to give a very discreet and courteous ears for the other man's point of view. And thus discuss, and all the discussed ideas are collected from all the cells. A report is made, and in the evening all together, all the members come together, and these reports are read. So that you who have been in cell number 1 will also know what are the discussions that took place in cell 2, 3 and 4. And if you were functioning in cell 4, you will know what has happened in cell 3, 2 and 1. Thus everyone will understand all the thoughts that have been taken up and played. It is all through the day. That's when topic is given and you are made to think on it, logically, independently producing, then you learn to think with others. This is called a symposium. These are the various problems and programs like that for the youth, so that in case you feel like joining, remember it is not for number. We don't care whether even the whole of Delhi is only 3 people joining. It is not number, because it is not the youth forum. You know that? The terrible youth forum. It is not that. It is not meant for cheap living. Cheap contacts with each other. It is only meant for the intelligent. Tomorrow's great leaders are being molded in these little cells. This is our idea. And as we take up the students who are coming forward, and many of them, you may now, 100 people may come, because youth is a time when you get inspired quickly and disappointed quickly. It is like that fiery time. So all enthusiasm, hundreds will join. And they get eliminated. Because they must have come there thinking that we'll have a jolly good time. And they find that it is more difficult than the university itself. There at least we can strike. Here the strike also is not possible. They all drop off. It doesn't matter. We don't expect large number. But our idea is only to choose the first class student and make him a genius. If Arjuna, the confused, stupid one, can be made into such a great, mighty hero by the 18th chapter, there must be in the Gita some signs by which every one of us can draw our highest and the best out of others. Isn't it? There must be a sign, isn't it? And that science must be effective. Thus, this is what we teach them in the Yuvakendra. And so that is what it is said, if those of you who want it, just mark there. You would like to join the youth forum or the Yuvakendra. And since I want to join the Yuvakendra, if you mark it, the rest, you know, the membership will call you and then we will give you all the instructions. Can you provide facilities for study groups in your home, if you have got a drawing room sufficiently big for 10 people to sit down and you have no objection once in a week for 1 hour in the evening, if you can give the drawing room for this purpose, it will be an influence to your children also, because in the beginning your children will think that daddy is slightly off, because when he was going regularly to Gita, I knew that he is off. But then when you watch it happening every week, very systematically, the youngsters in the family, the children will start. Beautiful.
Good, no? How was it? So that was Gurudev on your head. You know why we are here? Gurudev said you are already genius, but you are, I mean, you are already a great people, but you want to make a genius. Creating leaders of tomorrow. Good, no? Good. Thank you for listening. Now, we'll go back to presentation. So, culture as it stands today, we saw that totally misunderstood. Priorities have changed. Teachers are not there. Highly politicized. Original thoughts have been lost. You know, original thoughts have got corrupted by corrupt people in between. There are there original thoughts, great people are there even today. So we should find out the real teacher like Gurudev, many Mahatmas. We get that original flavor. Okay, now, if we truly understand our culture, kya hota hai? Bolenge, acha Swami ji, culture ke baare mein, sanskriti ke baare mein samajh to le lenge, hamara benefit kya hai? You want to know benefits? Yes or no? Yes. Say loudly? Yes. Otherwise, waste of time, na? Kuch na kuch milna chahiye aapko bhi. Aap dekho, loudly padho first point. Truly intelligent. What do you mean by truly intelligent? Yes. Living, let lives, and contribute. That is intelligent living. Not intelligent living doesn't mean you make money. Gurudev said in the beginning of the talk, selfish leaders, you live only for yourself. No, if you more inspire people, more contribution it is. Like in our case, you know, our Balaji Bhaiya and Suraj Bhaiya. They have been doing a lot of work. Because of their efforts only you are there. How much they are preparing and inspiring you people, both of them. You are benefited or not? अब बताओ पहले क्या कैसे थे और कैसे है आज आप फर्क पड़ा कि नहीं क्लैरिटी इन थिंकिंग मैच्योरिटी स्टेबिलिटी ऑफ माइंड सो यू आर बिकमिंग ट्रूली इंटेलिजेंट यू आर ऑन द प्रोसेस ऑफ बिकमिंग ट्रूली इंटेलिजेंट अच्छा नेक्स्ट वन बेटा देखो नेक्स्ट वन पढ़ो ट्रूली इमोशनल Not emotional means not crying. I'm emotional. Every time take kerchief, carry 20 kerchiefs everywhere. Hanky. Why? Bahut kharch hota hai mera kerchiefs. Kyun? Main rote rehti hu. That is not the way. Emotional means what? A good heart. Feeling for total life around. Feeling should be there. Feeling for mother, feeling for father, feeling for grandparents, feeling for your real friends, brothers, sisters. Heart feeling should be there now. That love, sacrifice, helping, that is truly emotional. Not emotionalism. Bhav ko na bar bar rote rehna, that is not the way. Chodo. आवाज बहुत कर काफी भावुक होना बार बार रोते रहना दैट इज नॉट एक मार्क कम हो गया ठीक फेल भी हो गया तो रोना नहीं गुरुदेव कहते हैं इफ आई फेल मीन्स ओ नाउ यू नो ऑल द टेक्निक्स ऑफ फेलियर यू कैन अवॉइड नेक्स्ट टाइम यू बिकम रिच यू कैन गिव ए लेक्चर ऑल्सो हाउ नॉट टू फेल You can become a motivating speaker. How not to fail? Wonderful, yeah? Truly emotional. Next one, padho. Dosa padho. Truly responsible. Truly responsible. Meaning you work for society, country, parents, friends, sisters, brothers. Whomever you come in contact, you are actually blooming flower. You are spreading your fragrance everywhere. You spread fragrance everywhere you spread. Not only in small, small locality and then. A completely blossomed flower.
That is responsibility. How many of you are eligible for vote? Are you voting or not planning? We must vote. First vote, jaldi jao. Pehle vote karke aake pakode khana ghar pe. Masti karo. But first time vote. First vote on that day. आगे ब्रेकफास्ट करो, 7 बजे खुल जाते हैं ना, गो अर्ली, वोट वी मस्ट, ओके, रेस्पॉन्सिबल, नेक्स्ट वन, ट्रूली प्रॉस्परस वी बिकम, नॉट ग्लैमरस, ग्लैमर माने क्या, आज है कल जाएगा, उधार लेके घर बनाया, उधार लेके गाड़ी लिया सब कुछ उधार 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 और उधार चुका नहीं पाया क्या होगा एक दिन जब तो हो जाएगा सब कुछ एवरीथिंग इज टेकन ओ ऐसा था गिर गया यू हैव सीन मेनी एग्जांपल्स ग्लैमरस जो भैया आपके पास जो है ही नहीं दिखाना क्यों चाहते हो बारो करके दिखाना बेस्ट ऑफ बी मेच्योर बी रियली प्रॉस्परस यू नो हु इज रियली प्रॉस्परस वन हु कैन रियली हैविंग लॉट बट से आई डोंट नीड दिस इज एनफ फॉर मी इज रियल प्रॉस्परस नॉट आई वांट मोर इज बेगर रियल प्रॉस्पेरिटी ओके बेटा नेक्स्ट वन ट्रूली ओनली एकेडमिक एजुकेशन हाँ एम टेक हो गया एम बी ए हो गया डॉक्टर बन गया बट एक्चुअली वी आर नॉट बिहेविंग प्रॉपरली इन सोसाइटी नॉट ट्रूली एजुकेटेड लिटरेट हाई लिटरेसी बट नो एजुकेशन और वेरी लेस एजुकेशन वी आर नॉट ह्यूमन बींग वी आर ओनली मनी मेकिंग मशीन्स मनी मेकिंग मशीन्स किसी घर के ऊपर ना नाम की प्लेट के नीचे लगा सकते हैं MMM M cube माने क्या होता है मनी मेकिंग हाउ मनी वांट टू पुट M cube कोई लगाना चाहता है M को डोंट बी लाइक दैट मनी विल रिक्वायर्ड मनी विल कम बट क्वेश्चन इज यू आर नॉट टू बी मनी मेकिंग मशीन्स नेक्स्ट वन ट्रूली हेल्दी नॉट फिजिकली हेल्दी वो पहलवान मेंटली डिप्रेस्ड क्या विकृत हार है वो माइंड वीक खोखला ऐसे लोगों को देखा है कि नहीं अब जीवन में दिखते पहलवान जैसे मैं अंदर से कमजोर एकदम कमजोर हमें गारे बार कम करो एकदम कमजोर दैट इज ऑल्सो नॉट माइंड एंड इंटेलेक्ट ऑल्सो हैप्पी ओके दैट रियल हेल्दी नेक्स्ट वन पढ़ो ट्रूली हैप्पी हु इज ट्रूली हैप्पी एवर लास्टिंग हैप्पीनेस नॉट आज के सुख कुछ है सुखी है मॉर्निंग जिलेबी मिली बहुत मजा आया आज दोपहर को कुछ नहीं मिला दुखी हो गया फिर शाम को कुछ मिला सुखी हो गया मूड बदलता रहता है अरे यार क्लास के बाद कुछ है ही नहीं क्या खाने के लिए आज क्या खाया आप वहां पे पाव भाजी एक पाव खाया दो पाव खाया पाव किलो हम पाव किलो खाते हैं पाव एक पाव दो पाव तीन पाव चार पाव माने एक किलो बचा ही पूरा खत्म कर दिया बचा था बोल रही है अभी देखो बचा था आम देखने को हम खाली कर लेंगे सो ट्रूली हैप्पी यू नो दिल
हमेशा बिकॉज यू नो देख बताओ सुने बेटा यू नो हैप्पीनेस इक्वेशन नो हैप्पीनेस इज इक्वल टू हाँ पढ़ाया होगा ना आपको डिजायर्स फुलफिल्ड बाय एंटरटेन आर डिजायर्स फुलफिल्ड आर टू एंटरटेन आर टू क्रोर्स टू बाई ट्वेंटी कितना होता वैल्यू आर डिजायर्स आर टेन डिजायर फुलफिल्ड आर हंड्रेड एंटरटेन आर थाउजेंड कितना हुआ पॉइंट वन है ना हैप्पीनेस अब कम करते जाओ हंड्रेड पचास हो गया पचास बीस हो गया बीस दस हो गया इतना कम करोगे ना उतना आनंद मैंने सॉरी डॉट डिनोमिनेटर ऊपर डिनोमिनेटर अगर कम करते जाओ कम करते जाओ एक हजार नहीं पाँच सौ कर लो पाँच सौ एक सौ कर लो एक सौ नीचे कम करते जाओ नंबर ऑफ डिजायर्स ऊपर का वैल्यू बढ़ता रहेगा मजा आता है बेटा ओके ना अब तक ना आई गिव ओनली आउटर इंट्रोडक्शन सर्कल अब तक क्या किया मैंने आउटर सर्कल सर्कल की एक परिक्रमा कर लिया हमने यहां शुरू किया हाँ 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 अच्छा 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 विंडो शॉपिंग होता है ना आप लोग कितने लोग जाते हैं विंडो शॉपिंग मॉल में हाथ उठाओ बस सिर्फ देख के आते हैं पैसा नहीं होता जेब में गर्मी के मौसम में थोड़ा एसी की हवा ले लेंगे बस ऐसे चलो यार एक आम पैसा कुछ भी नहीं खरीद सकते पैसा ही नहीं फिर बाद में किसी से दस रुपए मांग के चाय पी के आ जाते वहां पे यार कुछ पैसा लाया तुमने चाय पीने में अरे मेरे पास ना वहां पे चाय बहुत महंगी होती है मॉल में कितना होता है एक सौ पचास या दो सौ दो सौ बीस तीस कौन सा मॉल है हाँ डीएलएफ में दो सौ तीस तो हम मेरे जैसे जाता हूँ 230 डिवाइड बाई 10 कर लेते हैं हाँ एक एक टीचर थे फिरो पैसा ही नहीं है पीने के क्या करें दैट इज नॉट विंडो शॉपिंग नो वी आर द विंडो शॉपिंग नो अब अंदर जाएंगे आप क्या है अंदर ब्यूटीफुल थिंग सम फ्यूचर्स सेलियंट फीचर्स ऑफ हिंदू कल्चर आप दिस अ टॉपिक नो एक बार ये देख लो पढ़ो वहां से पढ़ो फाइव कमिटमेंट्स से पढ़ो फाइव कमिटमेंट्स फोर मीन्स ऑफ सेल्फ एफर्ट 16 सैक्रमेंट्स फोर स्टेजेस ऑफ लाइफ 64 आर्ट्स उपवेदास एंड ऑफ कोर्स वेदास आर फोर ऑल दोस थिंग्स आर देयर इन आवर कल्चर बाप रे हम कुछ कुछ एक एक अभी पूरा पढ़ेंगे मैं आपको पूरा पढ़ाऊंगा ठीक है नाउ कोर फिलॉसफी क्या है हमारा मैंने बोला व्हाट इज ए सिंगल पॉइंट एजेंडा एवोल्यूशन क्या हो रहा है अभी पेड़ क्या हो रहा है पेड़ क्या बनते जा रहा है पेड़ इज एंटीगन टू बिकम एनिमल किंगडम एनिमल क्या बनते जा रहा है एनिमल वांटेड टू बिकम ह्यूमन बीइंग ह्यूमन बीइंग क्या बनना चाहता है ह्यूमन वांट टू बिकम ए ग्रेट गॉड मैन मैंने रियलाइज्ड मैन और रियलाइज्ड पर्सन थिंक दैट्स हाउ वी शुड गो ना अभी बताता हूं व्हाट इज द कोर फिलॉसफी वी बिलीव इन वन ट्रूथ आपकी भाषा में ओनली वन गॉड आपकी भाषा में क्या है ओनली वन गॉड ऐसा देखो बेटा हमारे कई लोग सोचते हैं सुन रहे हो आप लोग कई लोग सोचते हैं हिंदुइज्म मीन्स मल्टीपल गॉड्स नो हिंदुइज्म मीन्स मल्टीपल गॉड्स व्हाट इज द आंसर नो वी हैव ओनली वन कॉन्शियसनेस वन ब्रह्मन बट हाउ कम कितने लोग आ गए दे आर कॉल्ड फंक्शनल नेम्स दे आर कॉल्ड सपोज आई एम टॉकिंग टू यू आई एम ए स्पीकर व्हेन आई एम टॉकिंग आई एम ए स्पीकर When I'm eating, I'm a eater. When I'm walking, I'm a walker.
When I'm sleeping, I'm a sleeper. मम्मी है घर पे, माँ है स्कूल में, टीचर है, अपने पति के लिए पत्नी है, बाप बाप के लिए बेटी है, अपने बच्चों के लिए माँ है, ये कौन है? बड़ी कंफ्यूज लग रहा है बाबा, बताओ ये कौन है? आखिर में माँ भी है, बेटी भी है, पत्नी भी है, टीचर भी है, फ्रेंड भी है, बहन भी है, ना इतना कंफ्यूज। एक बात, बुद्धू एक ही है वहां पे। सो सेम गॉड व्हाइल मेकिंग बिजी क्रिएटिंग इज कॉल्ड ब्रह्मा, वन हु इज मेंटेनिंग इंजीनियर, मेंटेनेंस इंजीनियर विष्णु, डिस्ट्रक्शन, डिस्ट्रक्शन इज ओनली टेकन टू क्रिएट स्क्रैप, देन बनाओ अगेन, शिवा, लॉर्ड ऑफ एन वन थिंग। सी हु इज अवर एजुकेशन मिनिस्टर, सरस्वती इन द कॉस्मोस, हु इज फाइनेंस मिनिस्टर, लक्ष्मी, हु इज प्लानिंग मिनिस्टर, मिनिस्टर ब्रह्मा, हु इज व्हाट यू कॉल सस्टेनिंग मिनिस्टर, विष्णु, हु इज द स्क्रैपिंग एंड ऑल नो डिसइन्वेस्टमेंट मिनिस्टर, शिवा, हु इज the what you call line clearing minister, protocol, mean protocol means that kya bolte hai, piloting, he pilots, Ganesh ji, when Ganesh ji piloting all obstacles will go, so Ganesh ji ko pilot banana hai, Ganesh ji aake piloting karna hamara jeevan mein piloting karte hain, ho gaya, wo ho gaya, fir baad mein who is the in charge of the rains, that water and reservation, Indra, right? Who is radio and broadcasting minister? Radio and broadcasting minister, Narada. Naraji is radio and broadcasting minister. But Bhagwan ek hi hai, anek group mein kaam karta hai. Dekhe, mother, ghar pe maa hai, school mein teacher hai, aisa anek prakar ka role hai na. Now you are listener. Afterwards, you are over listener, you are a talker. So we believe in one God. How Rigveda says, repeat after me, ekam sat vipraha bahudha vadanti, ekam sat vipraha bahudha vadanti, ekam sat vipraha bahudha, एकम सत् विप्राः बहुधा वदन्ति, एकम सत् विप्राः बहुधा वदन्ति, एकम सत् ट्रूथ इज वन, विप्राः माने वाइज पीपल, बहुधा वदन्ति अनेक प्रकार से पुकारते हैं उसी परमात्मा को, सो मेनी पीपल कॉल इन सो मेनी वेज, बट सत् वस्तु एक ही है, दैट इज द कोर फिलॉसफी ऑफ आवर कल्चर, ठीक है? और आगे देखो, हाँ, वी बिलीव, पढ़ो, हाँ हाँ, और नो थिंकिंग, वी बिलीव इन सिंपल लिविंग एंड हाई थिंकिंग। मैंने कहा ना, लंगोट पहन के पेड़ के नीचे बैठ के क्या सोचते हैं, सृष्टि के बारे में, ग्रहों के बारे में, साइंटिफिक मंत्र दे देते हैं, साइंटिफिक एनालिसिस दे देते हैं, थीरिस दे देते हैं, बैठे बैठे कर देते, अमेजिंग, आर यू नॉट इंस्पायर्ड बाय लिसनिंग टू दैट? भाई कैसा लग रहा है सुनने के बाद? कुछ नहीं हाथ में, डू यू नो वाई शादियों में ना दिखाते हैं ना, किसको दिखाते, नक्षत्र को, अरुंधति नक्षत्र दिखाते हैं, जाते हैं कि नहीं शादी में, पति पत्नी खड़े रहे, पुजारी बोलता है हाँ अरुंधति को दिखाते हैं, क्यों अरुंधति दिखाते हैं पता है? वशिष्ठ और अरुंधति, यू नो भाई, देखो देर कॉल्ड प्लैनेट्स, यू नो ईच राउंडिंग सराउंडिंग द अदर, ऐसा घूमते हैं। नो टेल मी हु इज गोइंग राउंड हुम, विच फिंगर इज गोइंग अराउंड विच फिंगर? पति पत्नी शुड बी लाइक दैट,
ना पति घूमते रहते पत्नी के और चारों ओर, पति चल लड़ जाओ, उन्होंने कहा मैं डाइवोर्स दे दूंगी, या पति कड़ा है पत्नी घूमती रहते मेरे प्यार करो मेरे प्यार करो, वो बोलते तू छोड़ दे जल, देखा मैं डाइवोर्स छोड़ देता हूँ। दैट इज नॉट वे, दिस इज वे। सो दैट इज आइडियल कपल, वशिष्ठ एंड अरुंधति। एंड हाउ डू दे नो सच ए डिस्टेंट स्टार्स आर लाइक दैट, बिना माइक्रोस्कोप हाउ डू दे नो? अरे हाउ डू दे नो सेंटर इज सन एंड नॉट अर्थ? हाउ डिड दे नो? हाउ डिड दे नो सप्त मेदिनी भूमि सप्त खंडास आर देयर? दे ऑलरेडी टोल्ड डिस्टेंस ऑफ द सन भी बता दिया। हाउ डू दे नो? दैट इज वाई सिंपल लिविंग क्या कहा है, सिंपल एक धोती पहन लो, सिंपल एक वस्त्र पहन लो, मेन ऑल्सो वुमेन ऑल्सो वेरी सिंपल पीपल, बट माइंड इज थिंकिंग। अब क्या आजकल क्या हो रहा है, हाई स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, नो थिंकिंग, नो। यू नो कभी कभी इंटरव्यू करते हैं ना, प्रधानमंत्री कौन है, बोलते ना यंगस्टर्स ऑल्सो, दे डोंट नो प्रेसिडेंट कौन है, पता नहीं। कई बार मैंने देखा वीडियो में होता है ना, वो इंटरव्यू करते थे, डू यू नो हू रोड कॉन्स्टिट्यूशन, गांधी, एजुकेटेड कॉलेज स्टूडेंट्स, दिल्ली यूनिवर्सिटी वाले भी, बहुत लोग हैं। आई मीन देखा मैं वीडियो ऐसा सिंपल क्वेश्चन दे कांट आंसर। हाँ बोलते ना वो राम जी कहां पर आते हैं, महाभारत में, रामायण में, भारत महाभारत में, दैट इज द आंसर। और रुकने में ना प्रे कर लेते हैं, बफून्स, अंदर कुछ भी नहीं है, कुछ हवा लग गया, किसी ने कुछ डांटा, किसी ने कुछ कर दिया, डिप्रेस हो गया, मर गए भाई, कमिटेड सुसाइड, शर्म नहीं आते आपको? आप कमिटिंग सुसाइड नहीं कर रहे मेरे मालूम है, और एक बात है सुसाइड करने के बाद शर्म नहीं आता कैसे पूछ सकते हो? वो चला गया तो हाँ शर्म नहीं आते क्यों, क्या सुनता भी नहीं हो। देयरफॉर वी नीड हाई थिंकिंग एंड सिंपल लिविंग, नॉट हाई स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग एंड लो थिंकिंग और नो थिंकिंग ऑल्सो। अच्छा नाउ Our source of knowledge is Vedas. क्या बेटा? Source of knowledge. लिख लो source of knowledge. Only the source of knowledge for us is Vedas. Oh, how many Vedas are there? Four Vedas are there. Rugveda, Yajurveda, Samaveda, Atharvaveda. मेरे पता है history book है. हाँ है. हाँ? है बुक है, वेरी गुड वेरी गुड। तो ना दिस इज अ ब्यूटीफुल वेद डिवीजन, व्यास भगवान एक ही वेद था, व्यास भगवान डिवाइड कर गया हम चैप्टर वाइज, क्योंकि समझ में आता है ना तो कंफ्यूज हो गया करके, ये इसका ये रखो, इसका ये रखो, इसका ये रखो, ऐसा सारे पूरी सब्जी खाने वालों को यहाँ पे रखो, आइसक्रीम खाने वालों को यहाँ पे रखो, ऐसा उन्होंने कोलाइट कर अलग अलग किया है। ठीक है ना, व्हाट इज वेदास बेटा सुनो पढ़ो अभी। देखो वेद में क्या मिलते हैं आपको, मंत्रास, क्या मिलता है मंत्र। अरे मंत्र का अर्थ मालूम है क्या? हाँ आपको ना टेक्निकल बोलता हूं, एक मॉडर्न लैंग्वेज बोलता हूं, पहले कौन सा बोलो, मॉडर्न भाषा या टेक्निकल भाषा? कितने लोग मॉडर्न चाहिए पे? मॉडर्न हाथ उठा सीधा, सब कोई लेजीनेस है, कोई कुछ ये भी नहीं उठा रहे, वो भी नहीं उठा रहे, सब सो रहे हैं। कितने लोग सो रहे हाथ उठाओ, सोने वाला कैसे हाथ उठा? ठीक है मैं पहला आई विल गिव ट्रेडिशनल लोन। देखो बेटा
लिख लेना यहाँ पे, मैं नहीं लिखा मैंने, मंत्र का मतलब वेद में क्या होता है, मंत्रास। मंत्र क्या है, रिवेलेशंस। मंत्र क्या है, फॉर एग्जाम्पल हु रोट ग्रेविटेशनल लॉ, शरण नहीं है, ही नेवर रोट। इसीलिए ना बुद्धू लोग है आप सब लोग, छी छी छी, हु रोट न्यूटन, लॉ इज नॉट रिटन, लॉ इज डिस्कवर्ड, न्यूटन डिस्कवर्ड द ग्रेविटेशनल लॉ, हु रोट ई इज इक्वल टू एम सी स्क्वायर, माने इट इज ऑलरेडी एग्जिस्टिंग, आइंस्टीन डिस्कवर्ड इट, अंडरस्टूड डिस्कवरी। सो मंत्रास आर नॉट रिटन, दे आर certain sound vibrations existing there in the cosmos, rishis in deep meditation way they got that. So what is the meaning of mantra, you know, mananat mananat mananat, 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 ek hi word mananat, likh rahe ho shivani, likh rahe ho, main aap sabka naam malum hai na, pooch ke poochta hu, record bhi ho raha hai, लिख रहे हो सब लोग, मननात त्रायते, त्रायते टी आर ए वाई ए टी ई, इंग्लिश बोल रहा हूं संस्कृत लिखना, त्रायते दीर्घ, त्रायते मननात त्रायते इति मंत्रः, इति मीन्स वन वर्ड, इति इति इमली में ही तितली में ती, इति मंत्र, ठीक है, माने देखिए बेटा जितने बार आप मंत्र को पढ़ोगे वो मंत्र आपकी रक्षा करता है, इसीलिए कहा गया मननात त्रायते माने प्रोटेक्ट्स, गायत्री मंत्र। आप में से कितने लोग गायत्री जप करते बताओ, कम से कम साल में एक बार तो पढ़ते होंगे, शर्म नहीं है, इडियट्स, हाँ बोलो, कोई नहीं पढ़ते ना। सुनो बेटा आपको सुधरना है, हाँ सोच रहे हैं सुधरने का, सुधरना ही नहीं सुधरना, बताओ जल्दी जोर से बोलो, हमको जोर से बोलो, हमको हाँ जोर से बोलो, सुधरना है ना। 108 बार एवरीबडी शुड चांट गायत्री मंत्र वंस इन ए डे, एक माला खरीदना, ओम ना मंत्र पढ़ो कम से कम, ओय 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 ओय, याना आई रिक्वेस्ट सूरज टू टीच यू ऑल गायत्री मंत्र, है ना, ये जो गा रहे हैं ना वो डिस्को गायत्री है, वो क्या कहते हैं, मैं एक नाम दिया, दैट इज नॉट गायत्री मंत्र, बोलता हूँ मगर आप लोग ना कम से कम सूरत से पूछना और बालाजी से पूछो, बढ़िया अच्छे ढंग से वैदिक स्वर में पहला सीखो, अब तो एक बार पढ़ूंगा मैं, बट है ना सुनिए, आप रिपीट मत करना, रिपीट करके गलती करते हैं, गलती से मैं से पूछा पढ़ो करके, यो राम रामा राम रामा, बहुत गलती हो गए। हाँ, ओम भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। अब रुक, आप पढ़ना नहीं, जैसे सुन लेना, ओम भूर्भुवस्वः धीमने बुद्धि नो प्रचोदन मन से लेट मी माई इंटेलिजेंस बी अवेकेंड,
मेरी बुद्धि जागृत हो जाए, मेधा शक्ति बढ़े, मुझ में जितने भी कमियां हैं सारे दूर हो जाए। तो मननात त्रायते इति वेद में क्या होता है, मंत्रास है ना, माल मंत्रास, वैदिक मंत्रास, मंत्र का अर्थ है द मोर यू रिपीट इट प्रोटेक्ट यू एवरी। हर एक दिन आपने देखा तब जब कोई आदमी 1,00,000 बार 2,00,000 बार मंत्र पढ़ के वो जब सिद्धि हो जाती है तब क्या होगा, उस मंत्र पढ़ोगे उसका इमीडिएट प्रभाव पड़ता है। किसी ने पुराने काल में ना कुछ लोग डॉक्टर्स लोग वैद्य लोग ना सर्प जब काटता है ना सर्प का विष को हटाने के लिए एक मंत्र पढ़ते थे। देखो इन द्वापर युग में इट वॉज बेसिकली मंत्र युग, इन कल युग इट इज मोर ऑफ यंत्र युग। यंत्र माने मिशंस, द्वापर में सब कुछ मंत्र में होता था। सो मननात आते, दूसरा भी अर्थ बताऊं मॉडर्न मीनिंग मंत्र का, मंत्र मीन्स इट इज ए पासवर्ड, इट्स ए पासवर्ड टू एंटर इनटू ए ग्रेटर एक्सपीरियंस ऑफ ट्रूथ। टू फॉर एग्जांपल तुम गणपति को तक पहुंचना है, गणपति के दरबार में पहुंचना है, गणपति को देखना है, गणपति से बात करें, गणपति का आशीर्वाद है, तो पासवर्ड क्या है, वो पासवर्ड ओम गम गणपतये नमः पढ़ते रहो, एक दिन अंडा फूटेगा भगवान के ऊपर प्रकट हो जाएगा। इट्स अ पासकोड, इट इज ओके, दैट इज व्हाट। सो हु गेव दिस, ऋषिस गेव वेदा, सो वेदास आर नॉट रिटन, दे आर they heard these mantras in deep meditations. ठीक है, टेक्निकल बातें मैं नहीं कहूंगा अभी, आइए पढ़ो अभी। दे आर नॉलेज कैन नेवर बी क्रिएटेड, टेक्नोलॉजी कैन बी क्रिएटेड, टेक्नो नॉलेज कैन बी क्रिएटेड, बट फंडामेंटल लॉ इट नॉट क्रिएटेड। एक लॉस ऑफ इलेक्ट्रिसिटी हु रोट बताओ, सुधर गए बच्चे सुधर गए, हु डिस्कवर्ड कन्वर्शन ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी इनटू लाइट एनर्जी, हाँ हु सेड करेक्ट, हु सेड हाँ करेक्ट, थॉमस पूरा नाम बताओ, व्हाट डिड ही डू, अरे एंड हु डिस्कवर्ड स्टीम इनटू लोकोमोटिव इंजन, पता है एक साइंटिस्ट था उसने चाय बना रहा था, चाय के ऊपर क्या लगाया ढक्कन लगाया और बिकॉज ऑफ स्टीम ना ढक्कन डांस करने लगे, इसका मतलब स्टीम के साथ मैं कुछ मूवमेंट कर सकता हूं, अब्बा दैट्स हाउ लोकोमोटिव इंजन हैज कम। ट्रेन पहले कोल डालो पानी डालो स्टीम बनाओ, स्टीम इज टू टेक द एंटायर 16 बोगीज 20 बोगीज ऑफ ट्रेन, देखा अच्छी गाड़ी कभी बैठा है, हमने बैठे थे पहले मजा, स्टीम एंड आई दो ड्राइवर्स होता है ना काला का बेचारा, वो पट्टी बांध के यहां से कोल निकालता यहां आग जलाता था, कंटिन्यू दे कीप डूइंग, हार कभी तार होता है बता एंड हाई स्पीड व्हीकल्स, ही वॉज जेम्स वॉट, जेम्स वॉट ही डिस्कवर्ड स्टीम एंड लेटर ऑन बोगी की डिस्कवर किया जॉन स्टीवेंसन ने, अल्टीमेटली दे डिस्कवर्ड दैट स्टीम कैन बी यूज्ड इनटू फॉर लोकोमोशन। मैं आ रहे हैं अभी, सिमिलरली मंत्रास आर डिस्कवर्ड सो दे आर कॉल्ड पासकोड्स। नाउ
two facts. We realize two laws of very important beta, they are very important facts of life. Very important, huh? Very important. Most important facts of our thinking. You know what are the, these two facts are? Can anybody say? Difficult. I'll tell them. दिखाने के बाद पता लग जाता है आपको. अच्छा ठीक है ठीक है. दिखाओ. आए दिखाओ सो रहे है क्या? दो से बोलो दिखाओ. ठीक है. फर्स्ट वन इज कर्म सिद्धांतम. एक कर्म सिद्धांत है ना, आप जो करते आप उसका फल आप ही भोगते हैं. जैसा जो बीज आप बोता है बोते हैं ना, मैंने आम का बीज बोतकर मैं इंतजार बैठा केले कब आए उठेगा. केले केले कैसे आएगा बेवकूफ. आम का बीज आम वृक्ष आता है ना. मैंने परीक्षा के लिए कुछ तैयार नहीं किया, एक्सपेक्टिंग 100% इन मैथमेटिक्स. कैसे भाई कॉपी किया क्या? नो नो, बस भगवान से प्रार्थना किया. कर्म के बिना फल नहीं मिलता. वेरी इंपॉर्टेंट. सो इसका मतलब क्या, देखो इस जन्म में आप जैसे हैं, कौन सा जन्म का कर्म फल है? पिछले जन्म का कर्म का फल है. यू हैव डन गुड पुण्य पिछले जन्म, पता नहीं कहाँ क्या क्या किया है, इसलिए यहाँ पे आ गए. दिल्ली में कितने यूथ होंगे, एनसीआर में कितने यूथ होंगे बताओ? यू नो डिफरेंस बिटवीन यू एंड अदर यूथ, पता लगा है कि ना आपको कॉलेज में स्कूल में. यू कैन रियली सी, अरे इतना पागल है ये कोई कैसे क्या, बट यू कैनॉट. एडमिट कैसे हो, ये एडमिट कैसे हो, कहाँ पे योग केंद्र में एडमिट करना उसको? कॉलेज में एडमिट कैसे हो गया? एडमिट कैसे हो गया? कॉलेज के लिए क्वालिफिकेशन अलग है, जीवन में क्वालिफिकेशन अलग होता है. इसलिए कॉलेज क्वालिफिकेशन का अलग है, इंटरव्यू का क्वालिफिकेशन अलग है. ओ सर मैंने 50 दिखा दिया सर 100% आया. आया होगा बैठे बैठे बात करते देर से पहले चर्चा करते हैं, बताओ ये बताओ वो बताओ, अनफिट जाओ. किसी ने 60% ही मिला है, बट इट इज एबल टू आंसर एवरीथिंग. अरे ये लायक है काम के लायक है वो नहीं है. सो इट ओनली सर्टिफिकेट एजुकेशन नॉट एनफ. एजुकेशन चाहिए साथ साथ अकल भी चाहिए. बट यू आर वॉट यू आर लाइक दिस, वाई? बिकॉज ऑफ एस्टरडे. ठीक है, सपोज जो इंजीनियर पढ़ते आया इंजीनियर ही बनेगा, डॉक्टर बने डॉक्टर बनेगा. ठीक है, कर्म सिद्धांत. सेकंड क्या है देखो, पुनर्जन्म. वेरी इंपॉर्टेंट. वी बिलीव बिकॉज दैट इज द ट्रूथ. यू डाई एंड टेक बर्थ, डाई एंड टेक बर्थ, डाई. यू नो इन जी टीवी एक दो साल पहले या दो ढाई साल पहले होगा, आई डोंट नो कैन से अब देखा, मैं यूट्यूब में देखा उसका, आई डिड नॉट सेव इट. यूट्यूब का एक एक एंकर ना, पुनर्जन्म के बारे विश्वास में एक एंकर एक गांव में गया, एक बच्चे से इंटरव्यू शुरू किया. यू नो दैट वो बच्चा का उम्र था 16 ईयर्स. वो बचपन से वो बोलते आया कि ये मेरा गांव नहीं है, आप मेरे बाप माँ बाप नहीं है. 5 साल से पिताजी हैरान हो गए, पता नहीं क्यों बोले मेरे गांव बगल में है, मेरा गांव यहीं से पास में है. तो 7 साल वाले 8 साल हो गए लेके गए उनको, कहाँ पे वो बगल में गांव कौन सा गांव है, बस नाम बता दिया लेके गए. और बोला ये मेरा घर है. अंदर गए और बड़े वहाँ पे 60-70 वाले होते हैं ना, ये मेरे बड़े भाई है, ये मेरा छोटा भाई है, मेरा नाम ये था करके बोल दिया. सब लोग घर वाले इन पूरा मैं देखा, पूरा घर वाले बैठ गए उनके साथ. अभी बड़े फिर उनके जो दोस्त है ना, 80 साल का दोस्त था, उन्हें पता है क्या किया है? हाँ ये 5-6 साल लड़का साल लड़के, अरे यार तू कैसे हो, क्यों मैं 80 साल का हूँ, ये तो हर यार बोल रहे. उन्होंने खुद इंटरव्यू बोला है सर. देन क्या हुआ, पूरा घर में एंड ही मेट हिज वाइफ आल्सो एंड ही मेट हिज ग्रैंडचाइल्ड.
और उन्होंने बोला मरने के बाद मैं क्या किया, बोलता है कि ही टोल्ड मी इंटरव्यू, मैं यही था फिर जन्म लिया। आखिर में पूरा के पूरा होने के बाद आखिर में एक बार अच्छी बात कहते हैं, बोलते हैं आई शुड फॉरगेट माई पास्ट नाउ अदरवाइज आई एम अनएबल टू फोकस माई प्रेजेंट लाइफ। मैं आगे जा बनना चाहता हूँ, 16 साल का लड़का हो गया तब, बोलता है नहीं आई वॉन्ट टू फॉरगेट एवरीथिंग आई वॉन्ट टू लुक इन टू पुराना तस्वीरें दिखाया उनका कैसे मर गया बोला। सो पुनर्जन्म है तो अच्छे कर्म करें, अच्छा शरीर मिले, और अच्छा शरीर मिलता है बहुत अच्छे परिवार मिलेगा, लाइक यू गॉट नाउ मौका सीखने का, आगे बढ़ने का अच्छा माहौल भगवान ने दिया है, पता नहीं कैसे आ गया पर आ गया। आप लोग देखो डिड यू प्लान, मैं चिन्ना में ध्यान हो जाऊंगी, नो बड़ी डिड आई प्लान, नो। सो हु ब्रॉट अस हियर, आवर ओन गुड कर्मा, लकी यू आर। दैट्स व्हाई आई स्टार्टेड द लेक्चर विथ व्हाट अगेन रिमाइंडिंग यू, यू आर ऑल लकी। एक्सीडेंट नहीं होता है नेचर में, देर इज नो एक्सीडेंट, एवरीथिंग इज कर्मा ओनली, प्रिसाइज प्लानिंग। ओके, दीज टू फैक्ट्स आर इंपॉर्टेंट टू रिमेंबर, वन इज व्हाट थियरी ऑफ कर्मा एंड थियरी ऑफ इनकार्नेशन। नेक्स्ट वन, विदाउट दिस टू देर कैन नॉट बी एनी मोरालिटी। क्यों भाई, मेरा कर्म नहीं है, पुनर्जन्म नहीं है, जो गंदगी काम करता रहूंगा, बेमान से जीऊंगा, मर जाऊंगा, क्यों मेरा मैं भी नहीं रहूंगा, मेरा पुनर्जन्म नहीं होता है, कर्म का भी कुछ नहीं होता है। सो एंजॉय लूट प्लंडर एवरीथिंग, नो मोरालिटी विल बी देयर। इफ यू नो दिस फैक्ट दैट यू विल बी बॉर्न अगेन, देन यू विल अंडरस्टैंड, ओ आई शुड लिव केयरफुली। रिमेंबर फ्रेंड्स, suppose if you disrespect your parents this life very badly, भगवान क्या करेंगे, अगले जन्म में parents तो होंगे ही, मगर either parents will be moved away from you, you will be moved away from parents, or parents may die in the early age of yours, or you may feel grow somebody uncle या चांटी, we don't know why भगवान कहते हैं पिछले जन्म में तुम माँ बाप का ठीक से नहीं किया, this life you don't deserve them, therefore they are withdrawn. ऐसा होता है, कर्म का फल देने वाला कौन है, ईश्वर। दैट्स व्हाई इफ यू डू अवर ड्यूटीज वेल, भगवान कृष्ण कहते हैं ना जो अच्छे साधना करके मर जाते हैं ना, योगी उनके कुल में जन्म लेते हैं, या संपत्ति वाले उनके गृह में एक साथ जन्म लेते हैं, और वहीं से आगे बढ़ता है। इस पिछले जन्म में जो साधना किया वो साधना उसको याद आता है, याद माने जब संस्कार के रूप में वो आगे बढ़ाता है उनको। सो कर्म इज इंपॉर्टेंट फॉर अस, वी शुड डू गुड वर्क ऑलवेज, बिकॉज इन द यूनिवर्स नो वट एवर आई रिलीज इट विल कम बैक टू मी। यू नो द स्टोरी ऑफ ए बिग वैली, वैली के पास गया है कोई, बोला आई हेट यू 7 बार, I hate you, and go and shout, I love you. Same universe. When you say, I love you, universe says, I love you. Universe will respond. The universe is not a jada, no, it is very powerful. Understood? Done. Next, some other points are there. Lot of culture, आज नहीं होगा, अगले संडे भी होगा, कल्चर के बारे में अच्छे से मैं पढ़ाऊंगा, सो दैट यू विल नो वॉट इज अवर कल्चर। धीरे धीरे अंदर जा रहा हूं मैं, अदर व्यू पॉइंट पढ़ो एक बार, जोर से पढ़ो सब लोग। नेचर इकोस अवर, एक से एक बड़ा सा, एक सी वन थिंग बेटा,
जैसे है प्रकृति वैसे स्पंदन करता है, करती है स्पंदन, प्रकृति स्पंदन करती है। प्रकृति की स्पंदना कैसी होती है? जैसे हम हैं वैसे ही करती है। हम ठीक है प्रकृति अच्छी है, हम ठीक नहीं है तो प्रकृति वैसे है। हमारे शारीरिक प्रकृति होते हैं शारीरिक प्रकृति, हम ठीक से व्यवहार करें शरीर को शरीर के साथ, शरीर अच्छे हम का भलाई और आशीर्वाद सब देता है शरीर, शरीर को हम नुकसान करने वाला पदार्थ डाल दे शरीर बाद कुछ नहीं देता। सो वेष्टि और समष्टि, माइक्रोकॉजम मैक्रो संबंध जो है ना बढ़िया सा दिखाया। और बताओ नेक्स्ट वन पढ़ो। भगवान कृष्ण यदा हमने श्लोकानो या पढ़ो पढ़ो यदा यदा हि ग्लानिर्भवति अभ्युत्थानमधर्मस्य तदात्मानम्। वहां पे बताएगा यदा यदा धर्मस्य ग्लानिर्भवति, धर्म का ग्लानि, ग्लानि मीन्स व्हाट? डीके, नॉट धर्म का मृत्यु, धर्म की मृत्यु नहीं होती, नॉट डेथ ऑफ धर्म, धर्म में डीके, बट अगेन कम बैक धर्म डी केस, भगवान से आई विल कम अगेन, आई विल गिव इट लिफ्ट। किस रूप में आएगा भगवान? गुरु, गुरु के रूप में आता है, हमारे गुरुदेव के रूप में आए हैं, कई महात्माओं के रूप में आए हैं। ओके, दैट इज द ब्यूटी ऑफ आवर कल्चर। कितने लोग ट्राई किया हमारे संस्कृति को नुकसान कराने का, पहुंचाने का, शामिल हो पाए मैं ना, कुड दे सक्सीड? कामयाबी नहीं मिली ना उनको। अच्छा बेटा, आवर प्राइम कॉन्ट्रीब्यूशंस क्या है, बाद में आऊंगा। पहले देखा है ना 64 आर्ट्स क्या है, फोर मीन्स ऑफ स्टेजेस ऑफ लाइफ क्या है, आश्रमास क्या है, उसके बारे में बाद में बताऊंगा, इसी में बहुत सारे स्लाइड्स है। आई विल टीच यू ऑल दैट वन बाय वन, वन बाय वन, वन बाय वन। ये पूरा अभी इंट्रोडक्शन, धीरे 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 कल्चर के बारे में बता रहा हूँ मैं। आवर कॉन्ट्रीब्यूशन क्या है? टू इंपॉर्टेंट, योगा एंड मेडिटेशन। इसलिए योगा फॉर बॉडी, योगा फॉर माइंड, योगा फॉर इंटेलेक्ट। एंड जून 21 क्या होता है? इंटरनेशनल योगा। मैंने ओनली नॉट योगासन, कर्मयोग, ज्ञान योग, भक्ति योग, ध्यान योग, राजयोग, क्रिया योग, कई योग हैं। एंड सेकेंड थिंग इज वॉट, और योगा इज ऑल एनकम्पासिंग, नॉट ओनली फॉर बॉडी, योगा फॉर बॉडी माइंड इंटेलेक्ट एवरीथिंग, राइट? एंड ऑल्सो नो दैट, मैंने बता दिया ना 64 आर्ट्स आर देयर प्लस 5 डेली कमिटमेंट्स, बताऊंगा मैं आपको। उपवेदास 4 है, 16 संस्कार है, और पुरुषार्थास 4 है, और आश्रमास 4 है। ये सब अभी बाद में एक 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 करके बताऊंगा। अब आज मैं आपको ये बताता हूं, वुमेन इन अवर कल्चर, पढ़ो ये। यस, आप कभी देखा माइनस योर मदर एट होम, कैसा लगता आपको? पापा तो है, बैठा है, चाय भी नहीं बनाता है। मदर इज देयर, शोभा अलग है कि ना इसकी शोभा? हाँ, मदर है घर में, वाह। मम्मी भाई 2 घंटे के लिए बाहर गई मम्मी, घर वाले क्या बैठते हैं, कब आएगी, कब आए, मम्मा कहाँ पर हो, कभी जल्दी आना प्लीज, पूछते कि नहीं? कितने लोग पूछे ऐसा, फोन करके बताओ। बेचारे बाहर गई 2-1 घंटे के लिए भी, जल्दी आओ ना। आपने एक इंटरव्यू देखा था ना, एक पोस्ट अनाउंस किया है 24 आवर्स नौकरी है, ये सब बहुत से रियल में हुआ है, रियल रियल। तो फिर बाद में पता चला दैट पोस्ट नोबडी सेड नो, नो नो इनकम, 24 आवर्स जॉब, नो हॉलीडे, तो कौन करेगा काम? बोले कर रही है, कौन? माँ। 24 आवर्स शी वर्क्स, हॉलीडेज मोर वर्क,
यस आर नो? रोज एक सब्जी दाल रोटी, छुट्टी के दिन पूरी, चार सब्जी, अचार, चटनी, पापड़, चिप्स, रायता, और क्या बताओ, सोम कोफ्ता, वो बोल रहे बस उसको, एवरीथिंग यू वांट, संडे छुट्टी के दिन, मदर विल नॉट हैव रेस्ट, मदर इज गोइंग आउट ऑफ स्टेशन और वन आवर के लिए भी मुश्किल हो जाता है. सो मदर इज सेंटर ऑफ अवर कल्चर, सेंटर ऑफ अवर फैमिली. हाँ माँ ही है ना, गाय भी परिवार के सदस्य है, माँ भी गाय भी. अच्छा पढ़ो बेटा, मातृ और इसलिए फर्स्ट गॉड कौन होता है? मातृदेवो भव, पितृदेवो भव, आचार्य देवो भव, अतिथि देवो भव, यान यान वद्याने का. ओ आपको ना एक बार तैतृ उपनिषद का पढ़ाऊंगा बाद में कभी, एक दिन इंटरेस्टेड टू लर्न लाइक दिस, आपको पढ़ाऊंगा बढ़िया सा. हमारे कमांडमेंट्स, मदर फॉर पितृ, देन गुरु, देन अतिथि. सो फर्स्ट गुरु, ये पढ़ो, पढ़ सकते हैं क्या? कहाँ पे लिखा है? मनुधर्म. आप कहीं कुछ गए, मनु कुछ ने कहा, कुछ ने कहा, मनु ने कहा वेर वुमेन आर वर्शिप्ड देर गॉड्स रिवेल. वर्शिप्ड माने कुछ बिठा के फूल डाल देना, गाड़ी, ऐसा नहीं. रेस्पेक्ट, हॉनर, गिव हर क्रेडिट. ठीक है. एक दिन गए, मम्मी बाहर गई, बोलती बेटा एक दिन तुम खाना बना के खा लेना. ना मम्मी फ्रिज बना के रख दो. नहीं नहीं अच्छा नहीं देता, तो बना लो. नहीं अरे मदर, स्वामी जी आई एम गोइंग फॉर वन वीक, तो नया फ्रिज खरीदा कल. क्यों? एक हफ्ते का खाना बनाना है मुझे. खाना के मंडे ट्यूजडे स्लिप लगा के, वेडनेसडे के बाद सैटरडे, थर्सडे के बाद क्या, थर्सडे बाद में देन लगा के टेबल वेबल लगा के. अब बोलती रहती है हाँ अभी चौंक लगाओ, चौंक में ये करो, ठीक है गरम कर लेना, इतना ही गरम करो, ज़्यादा बात करो. अच्छा, रोज बोलने से हम बेवकूफ लोग खा के बैठते हैं. डिड आई टेल यू माई एक्सपीरियंस? आई डोंट नो, आई विल टेल यू. कहाँ बताया मैंने? आई टोल्ड रिसेंटली, माई मदर्स एंगर सिस्टर. क्या बोलते हैं उनको? मासी, मौसी, जो भी, नॉट माउस. उसकी शादी थी. माई मदर सेड, हाय छोटे बहन की शादी में जा रही हूँ. फादर वॉज नॉट देयर. सो वी आर अबाउट थ्री ब्रदर्स, टू ब्रदर्स समवेयर स्टडिंग, टू ब्रदर्स, थ्री ब्रदर्स विद मदर, टू आर सम स्टडिंग सम अदर सिटी. आई एम द एल्डेस्ट. आई वॉज स्टडिंग एट्थ स्टैंडर्ड. कौन सा क्लास? एट्थ क्लास. You know, eighth class. Mother said, I have to go to waiting. तुम ही बोलो टीचर को. मैंने टीचर से पूछा, टीचर बोले टांग तोड़ देती हूँ. मंथली टेस्ट है, यू कैन नॉट बंक. मैं टीचर, आई डोंट नो, यू कैन नॉट बंक द क्लास फॉर वन वीक. शादी पे जा रहे हो, शर्म नहीं है? मैं बोला मम्मी क्या करें. मदर सेड, बट कैन यू स्टे अलोन? I said, yes. You know, सुनो भाई, उस जमाने में ना पानी आता था, नल का पानी, एक घंटा सुबह पानी भरना, और सुनो झाड़ू लगाना सात दिन के लिए, रोज झाड़ू लगाना, दूध लाना, जमाना, दही बनाना, बनने के बाद दही जमाने के बाद फिर खाना बनाना, रोज नाश्ता पर करना, खाना बनाना, फिर देन सब कुछ काम
देन पढ़ना, स्कूल जाना, एग्जाम लिखना, वापस आना, फिर शाम का खाना बनाना, मस्त में रहना. नो मोबाइल कम्युनिकेशन, नो पोस्ट कार्ड, नो ट्रंक कॉल, नो फोन कॉल. 7 days में इनके सामने बोल रहा हूँ, गुरुदेव के सामने झूठ नहीं बोलता हूँ. मे बी 6 days एग्जैक्टली, आई डोंट नो, बट आराम से बैठो. और हाँ, आजू बाजू आंट लोग पूछते थे, अरे बेटा कुछ दो सब्जी किब्जी. नहीं नहीं, हमें बना दिया, बस कुछ नहीं चाहिए हमको. 8th class, अरे क्या बनाया आज, अरे दाल सब्जी, रोज एक एक सब्जी फ्राई, मस्त फ्रीडम. और पहले बार मैंने क्या किया बताओ, नहीं बेवकूफ जला, मेरी इज्जत निकाला मत. कौन है वो खबरदार, खबरदार कौन है, जला है. मैंने क्या किया, अरहर दाल में नमक पहले डाल दिया, वो बकता नहीं. मैं बैठा रहा, पको मेरे प्यारे, स्कूल का टाइम हो रहा है. बोला हा हा हा. तो मैंने ऐसे निकाला, आधा पका, उसको कूटा, जो चल मतलब काले चले गए, जय गुरुदेव करके. बाद में ना फिर पूछना पड़ा, प्रेस्टीज इश्यू, हाउ कैन आई आस्क, कहाँ गलती किया है. तो मैंने सोचा ठीक है, मैंने कुछ और ध्यान में किया, शायद नमक डाल दिया इसलिए हुआ होगा ऐसा, शायद आउट टू कन्फर्म नाउ. तो मैंने पूछा, एक आंटी भी, आंटी कुछ लोग ना हाँ दाल में पहले नमक डाल देते हैं. हाँ पकता नहीं बेटा. हाँ राइट राइट राइट, मालूम हो गया. हाँ कन्फर्म, मेरे तपस्या का फल है, मेडिटेशन किया, मालूम हो गया. अच्छा अगला दिन बनाया मस्त दाल. 7 days यार, आप लोग डरपुक लोग हैं, चाय बनाना नहीं आता है. और कभी पूछता हूँ लड़कियों से, कुछ खिलाओगे, मैगी. नो बडी नोज एनी थिंग, एट द मोस्ट यू नो रेडी मेड दिस वन, रेडी मेड डब्बा स्वेगी में मंगा के. आप लोगों को ना योग केंद्र में कुकिंग क्लासेस करा रहे हैं, कुकिंग क्लासेस. वेन यू गो आउट नो, हरिओम, वेन आई वॉज इन विशाखापट्टनम 3 years, आई वॉज कुकिंग माई ओन फूड. सुबह उठना, ध्यान करना, खाना बनाना, खाना, फिर पढ़ाई करना, शाम को लेक्चर करना, फिर रात को आना, फिर रोटी सब्जी बनाना, खाना, एवरीथिंग आई यूज टू मेक फॉर 3 years. नो भिक्षा दीक्षा एंड ऑल. कई बार आके मिलते थे, रोटी बना, एक प्रोफेसर साहब आके, स्वामी क्या कर रहे हैं, रोटी बना रहा हूँ. क्या और मस्त खाना, एंजॉय फूड. आप लोग व्हाट इज इट यू आर लर्निंग. सो मदर इज इंपॉर्टेंट फॉर अस, मदर डज एवरीथिंग, देयरफॉर मातृदेवो भव. ठीक है, नेक्स्ट वन इज व्हाट, वेयर वुमेन आर वर्शिप्ड, देयर गॉड्स रिबेल. नेक्स्ट टॉपिक आई विल स्टार्ट इन नेक्स्ट क्लास, आई विल एंटर इनटू. देखो 5 यज्ञास क्या होता है, 4 चतुर्विध धर्मास क्या होता है, पुरुषार्थास, 4 आश्रमास क्या होता है, 16 संस्कारास क्या होता है, 64 आर्ट्स क्या होता है, एवरीथिंग वी लर्न इन द नेक्स्ट क्लास. प्लस आई विल शो यू वॉट अदर कंट्रीज हैव सेड अबाउट अवर कल्चर, दैट आर वेरी ब्यूटिफुल थिंग, आई विल ऑल्सो टेल दैट. अभी 2-3 क्लास और लगेगा. आपको अच्छा लगा आज, कुछ सीखा? थैंक गुरुदेव. ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णाद्गच्छते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेव वशिष्यते. ओम शांति शांति शांति. हरि ओम श्री गुरुभ्यो नमः. हरि ओम शंकर महाराज की जय. थैंक यू ऑल. हरि ओम. वेट वेट वेट, अनाउंसमेंट्स आर देयर. जाना मत.